अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं सुलेमान अहमद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सॉफ्ट टेक्नोलॉजी टूल। तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि हमारी जो किरिन 710 चिप है उसका Y9S या वो कर लें या आप किरिन 710, क्योंकि किरिन 710 Y9S के अंदर इंस्टॉल्ड है। तो उसका टेम्परेरी बूट लोडर अनलॉक कैसे कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं अपना टूल ओपन करूँगा और ये देख सकते हैं मेरी डिवाइस। अब मैं जाऊँगा टेस्ट पॉइंट के अंदर। तो टेस्ट पॉइंट के अंदर मैं हवावे पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे अपना जो मॉडल है उसको सर्च करूँगा। तो ये देख सकते हैं सबसे पहले मेरा मॉडल है, तो ये मेरा टेस्ट पॉइंट है। तो मैं अपने फ़ोन को टेस्ट पॉइंट लगाऊंगा और साथ में केबल कनेक्ट करूँगा। तो ये मेरा टेस्ट पॉइंट है। ये आप देख सकते हैं केबल जो है ना वो हमने लगानी है, लेकिन केबल को पहले प्रॉपर नहीं लगाना। तो इसके बाद मैं इसके ऊपर जो अपना टेस्ट पॉइंट है उसको और साथ ग्राउंड को टच करने के बाद जो है पिन लगा दूंगा। तो आप देख सकते हैं मेरे पास पोर्ट शो हो चुकी है हवावे की। तो उसके बाद जो है मैं बैटरी लगा दूंगा। आपने टेस्ट पॉइंट बैटरी उतार के लगानी है। तो मैंने अब बैटरी जो है वो कनेक्ट कर दिया। तो यहाँ से जो है ये आप देख सकते हैं मेरी हवावे की जो पोर्ट है वो शो हो गई है। तो मैं जाऊँगा यहाँ से 710F के अंदर। ये आप देख सकते हैं 710F UFS इसके अंदर जाना है और यहाँ से अनलॉक फास्टबूट के ऊपर क्लिक कर देना है। तो ये देखें ये स्टार्ट हो चुका है। ये फाइलें जो हैं वो होंगी, उसके बाद जो है मेरी डिवाइस डिस्कनेक्ट करनी है हमने। और वो कह रहा है कि आपने जो है वो दोबारा इसको जो है टेस्ट पॉइंट लगाने हैं। मैंने बैटरी उतार दी है तो मैं इसको दोबारा से जो है वो टेस्ट पॉइंट लगाऊंगा। ये मैंने टेस्ट पॉइंट ग्राउंड को टच किया और ये मैंने केबल लगा दी। ये देखें वो दोबारा स्टार्ट हो गया और ये मैंने बैटरी लगा दी है। हवावे का अगर आप मॉडल आपको नहीं मिलता तो आप गूगल के ऊपर जाकर सर्च कर सकते हैं कि उसके अंदर चिप कौन सी है। तो यहाँ से आप उसकी चिप निकाल सकते हैं और उस पर वर्क कर सकते हैं जो भी काम आप करना चाहते हैं। तो जैसे मेरी थी किरिन 710 है तो मैंने कर ली। ये देखें ये मेरा हो गया ओके। तो ओके होने के बाद जो है आप इसको देख सकते हैं पोर्ट मेरी वहाँ से ख़त्म हो गई और ये ऑटोमेटिकली जो है वो बूट लोडर इंटरफेस के अंदर मेरी डिवाइस जो है वो कनेक्ट हो चुकी है। तो मैं यहाँ से दिखा देता हूँ आपको मेरी डिवाइस कनेक्टेड है। तो फास्टबूट के अंदर जाऊँगा और इन फास्टबूट तो ये देख सकते हैं फास्टबूट के बाद इरेज FRP मैंने करनी है। मैंने क्या किया, जस्ट उसके ऊपर सिंपल क्लिक किया और ये देखिए मेरी डिवाइस जो है वो रीबूट हो गई है। और आप इधर देख सकते हैं अनलॉक टूल के ऊपर इरेजिंग FRP जो है वो भी आपके सामने शो हो चुका है कि वो ओके हो गई है। अभी मेरी डिवाइस जो है वो ऑन हो जाएगी। तो ये आप देख सकते हैं ये फैक्ट्री रीसेट के ऊपर जो है मेरी आ गई है डिवाइस। तो इसको फैक्ट्री रीसेट करना है। फैक्ट्री रीसेट करने के बाद डिवाइस जो है वो ऑन हो जाएगी। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।